बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पोटैटो टोर्नाडो बनाएंगे। एक आलू लेंगे और उसमें ये इस तरह मिलती है बारबी स्टिक्स, ये ले लेंगे एक। इसको आलू के अंदर करेंगे और इसको फिर काटेंगे। कोशिश करनी है कि बारीक बारीक कटे। फिर हम इसको इस तरह सीधा कर लेंगे, खोल लेंगे सारे को। इस तरह मैंने सारे आलू ये काट के तैयार करके रख लिए। सारे अब हम इनको बनाते हैं। एक बाउल में हम 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर, 2 चम्मच ऑल पर्पस फ्लोर या मैदा ऐड कर लेते हैं। एक चम्मच सुरख मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा और सूखे धनिया का पाउडर, 1 चम्मच नमक का डाल देंगे, 1 चम्मच चाट मसाला डाल देंगे। को अच्छी तरह मिक्स करते हैं। हस्ब ज़रूरत पानी लेके हम इसको पतला सा बैटर बना लेते हैं। इस तरह का पतला बैटर बना लेंगे। एक कढ़ाई में हम तेल डाल के फ्राई करने के लिए, गरम करने के लिए रखते हैं। बड़ी है इसलिए इनको हम कढ़ाई के मुताबिक तोड़ लेते हैं, दोनों साइडों से थोड़ा थोड़ा, और उन पे ये बैटर लगाते हैं। आलू का थोड़ा सा पीस मैंने डाल के देखा है तो तेल अच्छी तरह गर्म हो गया है। अब हम इसको डालते हैं। इस तरह बारी बारी सबको मैं ना लगा के इसके अंदर रखती जा रही हूँ। अब हम इनको पलटेंगे।
अच्छे से इनको पलट देंगे। अब हम इसको निकाल लेते हैं। इसको हम केचप और चाट मसाला स्प्रेड करके आप इस रेसिपी को ट्राई करें और मुझे बताएं कि कैसी बनी है, फिर हम और चीज़ें बनाएंगे, है ना। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें और सब्सक्राइब करें और बेल के बटन पे